देख रहे हैं किशोर साउंड कैबिनेट। आज हम आपके सामने में लेके आए हैं स्वीटोन का स्पीकर है, ठीक है। कौन सा स्पीकर मॉडल क्या है मैं आपको डिटेल अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ। स्पीकर कैसा बजेगा रियल कैसे दिखाता हूँ, सब दिखा रहा हूँ। एक हार्ड बोर्ड दिया गया है, एकदम जबरदस्त हार्ड बोर्ड है। ये क्या चूहा मारने वाला दवाई होगा शायद। देखिए ये रहा स्पीकर, ठीक है। इसका जो ऊपर का कोन है ना, कोन दूसरा भी स्पीकर के मुकाबले कुछ हटके किया गया है। बैकस्कोप मोटा मोटी ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है स्वीटोन 18PT 1500 सब PT सीरीज का स्पीकर है। 8 ओम इम्पीडेंस है, 1500 वाट AES पावर में है, ठीक है। और मैग्नेट भी ज़बरदस्त लग रहा है, मैंने एकदम बोले तो झक्कास, समझ गए। एकदम झक्कास लग रहा है। अगर हो सकेगा ना इस वीडियो में स्वीटोन को साथ में कंपटीशन करके देखते हैं, ठीक है। मैं पहले इसका अनबॉक्सिंग का एक वीडियो बना लूँगा, उसके बाद में दोनों को कंपटीशन करके देखता हूँ कौन अच्छा बजेगा। ऑब्वियसली प्राइस के मुकाबले में समझ गए ये थोड़ा सा सस्ता है, 1500 वाट थोड़ा कम। और ऑब्वियसली बजना चाहिए क्योंकि प्राइस का हिसाब से स्पीकर बजता है, लेकिन स्वीटोन प्योर देसी माल है। और समझ गए भारत में कितना दम है आज मालूम चल जाएगा स्वीटोन का स्पीकर। अब मैं इसमें फिटिंग करूँगा, उसके बाद में आप वीडियो देखो इसका रिजल्ट कैसा मिलता है, ठीक है। सर सिक्किम से बिलोंग करते हैं और सर का घर सिक्किम में सोरेंग में है, ठीक है। ये बॉक्स में लगा है स्वीटोन, जैसे कि मैं पहले ही बोल चुका हूं। और ये बॉक्स में लगा, भाई आप बोलिए आपको कौन सा स्पीकर का साउंड अच्छा लगा भाई।